हाय फ्रेंड्स, होप यू आर फाइन। वेलकम टू द टेक एंड पीपल ट्राइब। मेरा नाम है हिमालय। मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ रेडगियर कैमलिन कीबोर्ड के बारे में। अब रेडगियर ने जो कैमलिन इसका नाम रखा है कीबोर्ड का, वो इस वजह से रखा है कि अपने जो ऊपर के कवर्स का कलर है वो आप चेंज कर सकते हो। ये 3 कवर्स में अवेलेबल है, ब्लैक, रेड एंड वाइट। अब जो कैमलिन इसका नाम है वो एक रेप्टाइल है जो कि अपनी स्किन कलर्स को बहुत जल्दी चेंज कर सकता है। वो एक रेप्टाइल की फैमिली से बिलोंग करता है, जैसे कि हमारे गिरगिट वगैरह करते हैं। तो चलिए हम कीबोर्ड को ऊपर से लेकर नीचे तक पूरी तरीके से जान लेते हैं। अब मैं इसका शॉर्ट में एक बात इसमें ऐड करूं तो वो ये है कि ये 2,500 में बहुत ही हैवी ड्यूटी और एक वेल बिल्ड कीबोर्ड है। इसके अंदर आपको प्रीमियम फीचर्स देखने को नहीं मिलेंगे, बट जो इसकी फंक्शनलिटी है कीबोर्ड की वो उन कीबोर्ड से भी अच्छी है जो 6-7 हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में आते हैं। जो कीबोर्ड्स की कीज़ है, लाइटनिंग फंक्शंस हैं और जो बाकी सारे फंक्शंस हैं जो काम होते हैं कीबोर्ड से कंट्रोल करना डिफरेंट एस्पेक्ट्स को, वो बहुत ज़्यादा इसमें दे रखे हैं। तो जिसकी वजह से कीबोर्ड ये बहुत अच्छा है। इस प्राइस रेंज को पूरी तरीके से जस्टिफाई करता है विद रिस्पेक्ट टू अदर कीबोर्ड्स विच आर कमिंग इन दिस प्राइस रेंज। तो चलिए फिर हम देखते हैं। हाँ तो दोस्तों हम शुरू करते हैं कीबोर्ड के सारे एस्पेक्ट्स के बारे में। पहला जो इसका एस्पेक्ट है वो है इसका बिल्ड क्वालिटी। तो दोस्तों इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है, डेक इन्होंने जो बना रखा है कीज़ के नीचे का, वो इन्होंने बना रखा है एल्युमिनियम का, इन्होंने बेस दे रखा है। और जिसका जो कलर है वो ग्रे कलर का है विद ब्रुश्ड फिनिश। उसके अलावा मैं बात करूँ, ये अपनी जो क्वालिटी है बिल्ड क्वालिटी से 9 आउट ऑफ 10 आप नंबर इजीली देना चाहोगे, क्योंकि इसके अंदर आपको कोई भी फ्लेक्स नहीं मिलेगा और कोई भी इसमें ट्विकिंग नहीं मिलेगी इधर उधर। उसके अलावा अगर हम एक कोने की बात करें जो राइट हैंड अपर साइड है, वहाँ पे हल्का सा ये फील होता है कि हल्का सा आप पुश करोगे तो वो अंदर जाएगा, बट वो हर एक कीबोर्ड के अंदर होता है क्योंकि उस जगह पे कोई भी आपको कीज़ नहीं मिलती है। मैंने जो XPG K20 लिया उसके अंदर भी सेम यही प्रॉब्लम है। मोस्टली जब तक वहाँ पे कोई वॉल्यूम कंट्रोल बटन वगैरह नहीं होगा ये प्रॉब्लम आपको मिलेगी। अब दोस्तों मैं स्टेबलाइजर्स की बात करूँ, जो लॉन्ग कीज़ होती हैं वो स्टेबलाइजर्स के साथ आती हैं। अब वो जो कीज़ हैं जो स्टेबलाइजर के साथ आ रही हैं उनकी बस दिक्कत यही है, जब आप उन कीज़ को प्रेस करते हो जो आपकी जो क्लिक की साउंड है वो आपकी पूरी तरीके से दब जाती है। सिर्फ आपको स्मैशिंग साउंड सुनाई देती है कीज़ की कीबोर्ड के साथ। और वहीं मैं वोबल की बात करूँ, जो की वॉबलिंग है वो अब थोड़ी बहुत तो बनती है इतनी प्राइस रेंज में, क्योंकि जो आपके 7-8 हज़ार रुपये कीबोर्ड्स आते हैं वोबल, उनमें भी महसूस होगा आपको। बट इसका जो वॉबल है वो इतना भी ज़्यादा नहीं है, वो बहुत ही एक मिनिमल वॉबल है जो कि आप इस प्राइस रेंज में एक्सेप्ट कर सकते हो। अब जो कीज़ की मैं बात करूँ, कीज़ बहुत ही ज़्यादा फंक्शनल है। पहली बात ये, उनसे आप लाइट कंट्रोल कर सकते हो, दोनों तरह की, गेमिश प्लस फैंसी लाइट्स। और दूसरी बात करूँ तो इन्होंने यहाँ पे कोई मीडिया कीज़ नहीं दे रखी हैं, डेडिकेटेड मीडिया कीज़, बट आपको फंक्शन की कीज़ के साथ आप अपने मीडिया को कंट्रोल कर सकते हो और साथ में वॉल्यूम को भी कंट्रोल कर सकते हो। और उसके अलावा जो सबसे बेहतरीन बात मुझे इस कीबोर्ड की कीज़ के फंक्शंस की लगी वो ये है कि आप F1 से लेके F5 तक आप 3-4 चीज़ें खोल सकते हो, जैसे कि डायरेक्ट माई PC, मेल, गूगल क्रोम और उसके अलावा कैलकुलेटर, जो कि इसका बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है क्योंकि वहाँ से आप प्रोग्राम्स को डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हो। आप जब मन चाहे आप उन पर कीबोर्ड्स को कीज़ को प्रेस करोगे फंक्शंस की के साथ F1, F2, F4 को, तो आपको ये सारे के सारे प्रोग्राम्स ओपन मिलेंगे ऑटोमेटिकली। और वहीं मैं बात करूँ दोस्तों इसकी स्पीड की और परफॉर्मेंस की, अब कीबोर्ड की लास्ट में, तो दोस्तों इसकी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है क्योंकि इसके अंदर आपको 1000 हर्ट्ज़ का पोलिंग रेट मिलेगा। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, जो इसकी टाइपिंग आप जब इस पर कीबोर्ड पर करते हो रैंडमली, तो ये बहुत ही जल्दी कीज़ को इनपुट को कंप्यूटर पहुंचा देता है। और वहीं मैं इसका कंपैरिजन आपको करके दिखाऊंगा 4,200 रुपये कीबोर्ड के साथ जो कि अडाटा XPG का है। वहीं मैं उस कीबोर्ड की बात करूं तो जिसका पोलिंग रेट है वो इससे काफ़ी ज़्यादा कम है, जिसकी वजह से आप इतना फास्ट उस पर टाइप नहीं कर सकते। और दोनों के जो स्विचेस आते हैं वो केल ही स्विचेस हैं, केल ब्लू। बट वो जो कीबोर्ड है वो थोड़ा प्रीमियम कैटेगरी का कीबोर्ड है। उसके अंदर जो मटेरियल यूज़ करा है उन्होंने उसका प्रीमियम क्वालिटी का है। कीबोर्ड का जो बिल्ड मटेरियल है, बाकी अगर आप परफॉर्मेंस की बात करें तो उस कीबोर्ड की जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ी सी लो है इससे। और वहीं मैं बात करूँ इसे गेमिंग फीचर्स की कीज़ की, तो ये पूरी तरीके से एंटी घोस्टिंग है। आप कोई भी की दबाओगे, चाहे आपने कितनी भी कीज़
दबा रखी हो कीबोर्ड के अंदर, वो जो आपने की दबाई है लास्ट, वो उसे रजिस्टर जरूर करेगा। उसके अलावा फुल की एंड रोल ओवर भी इसके अंदर है। चाहे आप कितनी सारी की एक साथ दबाओ, ये उन्हें तुरंत रजिस्टर करेगा, क्योंकि इसका जो पोलिंग रेट है वो बहुत ज़्यादा है, 1000 हर्ट्ज है। 1000 हर्ट्ज का मतलब दोस्तों हो जाता है आप 166 कीज पर सेकंड दबा सकते हो अपने कीबोर्ड के अंदर, जो कि आउटस्टैंडिंग है, क्योंकि कीबोर्ड के अंदर सिर्फ 104 ही कीज़ अवेलेबल होती हैं और आपको जो दबाने की लिमिट है कीज़ की वो 166 कीज़ की है। और वहीं मैं दोस्तों बात करूंगा अब इसके कवर की। तो जिसका कवर है वो इसमें 6 मैग्नेट दे रखी हैं नीचे की तरफ, जिसकी वजह से ये आपकी प्लेट है उससे चिपक जाता है। और वहीं मैं बात करूँ तो ये बहुत ही आसान है लगाना। आपको बस की को पकड़ लेना है साइड से, और जैसे आप कवर को उठाओगे तुरंत निकल जाता है। और आप अगर जैसे कवर को एक एग्जैक्ट पोजीशन में ला के छोड़ोगे तो ये तुरंत उसको स्नैप कर लेता है, ये स्नैप हो जाता है वहाँ पे। और ओवरऑल मैं एक्सपीरियंस की बात करूँ, जो एक्सपीरियंस था वो इस कीबोर्ड को चलाने का ग्रेट था। और वहीं मैं पिछले हिस्से की बात करूँ कीबोर्ड की, तो आपको एक ब्रेडेड केबल मिलती है जिसको आप रूट कर सकते हो अलग अलग 3 वेज में, सेंटर से, लेफ़्ट से और राइट से। और उसके अलावा आपको जो स्टैंड मिलेगा पीछे की तरफ वो सिंगल एंगल स्टैंड है, और वहाँ आपको पता पड़ जाएगा जो उसकी बिल्ड क्वालिटी वहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ करा गया है, क्योंकि वो थोड़ा चीप महसूस होता है। बट ओवरऑल ये एक बहुत बेहतरीन कीबोर्ड है 2500 रुपये में, क्योंकि आपको फिर 6000 रुपये तक इंडिया के अंदर कोई भी कीबोर्ड नहीं मिलेगा जिसके अंदर कि आपको चेरी MX ब्लू स्विचेस मिल जाएँ। अगर आपको चेरी MX ब्लू स्विचेस मिलेंगे 4-5 हज़ार रुपये में amdcomputers.in पे, तो वहाँ पे फिर आपको लाइटनिंग नहीं मिलेगी उन कीबोर्ड्स के अंदर। और ये कीबोर्ड जो है वो एकदम 4.5 रेटेड कीबोर्ड है अमेजन पे इस वक्त। तो ये बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन कीबोर्ड है। अगर आप इसे लेना चाहते हो, उसकी लिंक्स मैंने प्रोडक्ट की मैंने नीचे दे रखी हैं। उसके अलावा जो कीबोर्ड मैंने बाद में परचेज़ करा, क्योंकि मेरा बजट थोड़ा ज़्यादा था, तो वो XPG K20 है, उसका रिव्यू मैं थोड़ी दिनों में डालने वाला हूँ। आप चैनल से जुड़े रहिए। हाँ तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आई हो तो आप जानते हो आपको क्या करना है, और आप हमें कमेंट में लिख के बता सकते हो आखिर वीडियो में कौन सी कमी रह गई है। और उसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हो फेसबुक, लिंक्डइन और इंस्टाग्राम पर। जुड़े रहने के लिए PC परफॉर्मेंस और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोज़ के लिए थैंक यू। हैव अ नाइस डे।